Good morning, students. I am Sugandh Bala Singh from Yes Convent Senior Secondary School, Sultanpur. Today, I am here to teach you second part of circulation in human being. In previous video lecture, we have already discussed about what is circulation, circulatory organ, and definition of circulation. We have also discussed about the internal and external structure of heart. In this video, we will discuss about circulation in human being. First of all, there are two types of circulation occur in human being. First is pulmonary circulation. Pulmonary circulation, and second is systemic circulation. Circulation. Students, do you know what is pulmonary circulation and what is systemic circulation? Pulmonary circulation, the blood moves from heart to lungs, is called as pulmonary circulation. And the blood moves from heart to other part of body is called systemic circulation. Pulmonary circulation and systemic circulation work to each other and form the circulatory system of human being. Now, we will discuss about circulation with the help of this diagram. Suppose this is a heart. Heart have four chamber: right auricle, right ventricle, left auricle, left ventricle. Four chamber of heart separated by the septum. Septum is also a muscular structure of heart which does not allow to mixing of blood deoxygenated and oxygenated. Now, here cells of body, the carbon dioxide receives by the blood. The carbon dioxide receives by the blood, and blood makes deoxygenated blood. Deoxygenated blood carries by the superior vena cava and inferior vena cava. Vena cava, I have already discussed about vena cava. The largest vein of body is called vena cava. Vena cava are two types: superior vena cava and inferior vena cava. Superior vena cava collect the blood from upper portion of body and transfer it into right auricle, and inferior vena cava collect the deoxygenated blood from middle part and lower part of the body and transport it into right auricle. When blood reaches right auricles will expand. When right auricle expand, the surface area of right auricle will increase and blood fill into right auricle. Right auricle contract. When right auricle contract, due to the pressure of blood, tricuspid wall will open and blood goes right auricles to right ventricles. Right ventricles
right ventricle also expand when it receives the blood, and it right ventricle contract and blood goes to lungs by the pulmonary artery. In lungs, gases exchange occur in lungs of alveoli by the process of diffusion. Students, do you know what the process of diffusion? Diffusion is a process by which gases exchange or materials moves from higher concentration to lower concentration. The gases exchange occur. Blood, deoxygenated blood, release carbon dioxide inside of alveoli and receive oxygen from lungs and receive oxygen from lungs called oxygenation. With the help of process oxygenation, blood convert into oxygenated blood, and oxygenated blood carries by the pulmonary vein in left auricle. Left auricle receives the oxygenated blood and send it into left ventricle. With same process, expand and systolic and diastolic pressure, due to the pressure of blood, bicuspid wall. You know already, in between right auricle and right ventricle, tricuspid wall present. Tricuspid wall present, and in between the left auricle and left ventricle, dicuspid wall will present. Now left ventricle contract, and due to the pressure, blood goes to aorta. Aorta, what is aorta? The largest artery of the body is known as aorta. Aorta is divided into artery and artery divided into capillaries. By the artery and capillaries, blood transfer into each and every cell of the body. Each and every cell of the body oxygenated blood, oxygen remove the oxygen in each and every cell for respiration, and again receive the carbon dioxide and carbon dioxide dissolve in blood. And friends, now we will discuss about double circulation. Double circulation is a process during which blood passes through heart twice in a complete cycle, that is called double circulation. Double circulation occur in human, birds, amphibians, etc. Students, now we will discuss this topic in Hindi also for your better learning. Let's स्टूडेंट्स, आपको नेक्स्ट प्रीवियस वीडियो में ये बताया जा चुका था कि हार्ट के चार चैम्बर होते हैं. चारों चैम्बर एक दूसरे से सेप्टम के थ्रू डिवाइड होते हैं. सेप्टम प्रिवेंशन प्रोवाइड करता है या प्रिवेंट करता है कि ऑक्सीजनेटेड ब्लड और डीऑक्सीजनेटेड ब्लड आपस में एक दूसरे से मिक्स ना हो. तो सपोज करिए कि ये हार्ट के चार चैम्बर हैं, ये राइट आरिकल राइट वेंट्रिकल, लेफ्ट आरिकल लेफ्ट वेंट्रिकल. राइट आरिकल अपर टू पार्ट विच इज स्मॉलर एंड थिन वॉल्ड, दैट इज कॉल्ड आरिकल, एंड लोअर टू पार्ट विच इज लार्जर एंड थिक वॉल्ड, दैट इज कॉल्ड वेंट्रिकल्स. तो
पूरी बॉडी की सेल से, ध्यान दीजिएगा बड़ा कंफ्यूजिंग पॉइंट है ये और कंफर्म नहीं होता। सबसे पहले तो ये राइट साइड और ये लेफ्ट साइड कैसे है कि जैसे मैं ये इस साइड बोर्ड के सामने खड़ी हूँ, ये हमारा राइट पोर्शन है और ये हमारा लेफ्ट पोर्शन है। तो हमारे हर्ट का राइट पोर्शन इस साइड और हर्ट का लेफ्ट पोर्शन इस साइड होगा। तो पूरी सेल से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड का मतलब जिसमें कार्बन डाइऑक्साइड का अमाउंट ज़्यादा होता है, उस ब्लड को ये वेंस जो है वो रिसीव करती है, कैरी करती है और इसको ये वेंस ले आती है राइट आर्टिकल में। ये वेंस डायरेक्ट राइट आर्टिकल में ब्लड को ट्रांसपोर्ट नहीं करती है, ब्लड को सेंड नहीं करती है, ये इसको देती है बेनाकावा को। बेनाकावा द लार्जर वेन ऑफ बॉडी इज कॉल्ड बेनाकावा। बेनाकावा दो टाइप के, सुपीरियर और इन्फीरियर। हार्ट के ऊपर के रीजन का जो ब्लड कैरी करता है वो सुपीरियर बेनाकावा है और हार्ट के मिडिल और लोअर रीजन के ब्लड को जो कैरी करता है वो इन्फीरियर बेनाकावा होता है। सुपीरियर बेनाकावा और इन्फीरियर बेनाकावा ब्लड को ले आता है राइट आर्टिकल में। राइट आर्टिकल में जब ब्लड आता है तो राइट आर्टिकल एक्सपैंड होता है। जब एक्सपैंड होगा तो उसका सरफेस एरिया बढ़ेगा, उसका एरिया जब बढ़ता है तो ब्लड उसमें फिल होता है और उसके बाद फिर ये राइट आर्टिकल कॉन्ट्रैक्ट होता है। जब कॉन्ट्रैक्ट होगा तो प्रेशर पड़ेगा किस पर, वाल्व पर, और ये वाल्व प्रेशर की रीजन से, प्रेशर के नाते ये वाल्व ओपन होगा और ब्लड राइट आर्टिकल से राइट वेंट्रिकल में ट्रांसफर हो जाता है। राइट वेंट्रिकल अगेन कॉन्ट्रैक्ट होता है और प्रेशर से ही फिर ये डीऑक्सीजनेटेड ब्लड पल्मोनरी आर्टरी के थ्रू लंग्स में जाती है। लंग्स में क्या होता है, गैसेस एक्सचेंज होता है, मतलब डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड जो है वो कार्बन डाइऑक्साइड को लंग्स में रिमूव करती है। लंग्स में गैसेस एक्सचेंज का प्रोसेस एल्वियोलाई में होता है, वहाँ पर ये कार्बन डाइऑक्साइड को रिमूव करती है और वहाँ से ऑक्सीजन को रिसीव करती है बाय द प्रोसेस ऑफ डिफ्यूज़न। डिफ्यूज़न जैसा कि हमने आपको पहले ही बताया कि डिफ्यूज़न में, डिफ्यूज़न के प्रोसेस में क्या होता है कि मटेरियल्स मूव करता है फ्रॉम हायर कंसंट्रेशन टू लोअर कंसंट्रेशन। तो यहाँ हायर कंसंट्रेशन का मतलब क्या है कि आप सपोज करिए कि ये जो है, क्योंकि जो एल्वियोलाई है वो बैग लाइक स्ट्रक्चर होता है या आप कह सकते हैं कि एक ग्रेप्स लाइक स्ट्रक्चर होता है। तो सपोज कि ये जो है एक उसका एल्वियोलाई का ये स्ट्रक्चर है और एल्वियोलाई में जो है ये जो गैस है कार्बन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन, ये जो है इसके थ्रू मींस इधर से हमारी जो ये रेस्पिरेशन है, रेस्पिरेशन के थ्रू एयर आ रही है जिसमें क्या है इन्वायरमेंट में कार्बन डाइऑक्साइड 16% है। इट मींस यहाँ पर कार्बन डाइऑक्साइड 0.04% है और ऑक्सीजन 16% है। तो ऑक्सीजन यहाँ पर 16% है, मींस ये ज़्यादा है, और कार्बन डाइऑक्साइड 0.04% है, तो इसका मतलब ये क्या है, कम है। और यहाँ पर जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड आ रहा है, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड जो लंग्स में आ रहा है इसमें कार्बन डाइऑक्साइड ज़्यादा है और ऑक्सीजन क्या है, कम है। तो डिफ्यूज़न के प्रोसेस में गैसेस मूव करेंगी हायर कंसंट्रेशन टू लोअर कंसंट्रेशन। तो बाहर ऑक्सीजन जो ब्रीदिंग के थ्रू हमने जो एयर को इनटेक किया है उसमें ऑक्सीजन ज़्यादा है और अंदर ऑक्सीजन कम है, इसलिए ऑक्सीजन बाहर से अंदर की तरफ मूव करेगी और अंदर डीऑक्सीजनेटेड ब्लड में कार्बन डाइऑक्साइड ज़्यादा है और ऑक्सीजन कम है, इस केस में कार्बन डाइऑक्साइड बाहर की तरफ मूव करेगी जिसे हम एक्सहेल के प्रोसेस के थ्रू कार्बन डाइऑक्साइड को बॉडी से बाहर रिमूव करते हैं और ऑक्सीजन को हम यूटिलाइज करते हैं फॉर रेस्पिरेशन। तो यहाँ ये ध्यान देना है कि जैसे क्वेश्चन अराइज होता है कि ऑल
बेन्स कैरीज डीऑक्सीजनेटेड ब्लड। तो ये तो आप इसमें क्या होगा कि सारी बेन्स जो हैं वो बेन्स कैरी करती हैं डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को, बट यहाँ एक्सेप्शन है पल्मोनरी बेन। पल्मोनरी बेन ऑक्सीजनेटेड ब्लड को कैरी करती है फ्रॉम लंग्स टू लेफ्ट आर्टिकल एंड नेक्स्ट आर्टरी डिस्ट्रीब्यूट करती है, आर्टरी ट्रांसपोर्ट करती है ऑक्सीजनेटेड ब्लड को वहीं पर पल्मोनरी आर्टरी। इधर देखेंगे बेन, बेन डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को कैरी करती है जबकि पल्मोनरी बेन ऑक्सीजनेटेड ब्लड को कैरी करती है। यहाँ पर आर्टरी ऑक्सीजनेटेड ब्लड को कैरी करती है बट पल्मोनरी आर्टरी डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को कैरी करती है। स्टूडेंट्स आई होप यू अंडरस्टैंड वेल। In next video lecture, we will discuss a new topic and about new topic. Thank you. Have a nice day.